अदरक एक ऐसी चीज़ है जो तकरीबन हर घर में मौजूद होती है लेकिन क्या हम वाकई इसे सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि अदरक को नमक में भूनने से इसका असर क्यों बढ़ जाता है जब हम अदरक पर नमक लगाकर हल्की आंच पर भूनते हैं तो इसकी नमी कम हो जाती है कचापन ख़त्म हो जाता है और इसकी गर्मी जिसम के लिए नरम और काबिल बर्दाश्त हो जाती है क्या आपको भी अदरक खाने से कभी जलन या तेज़ गर्मी महसूस होती है ये तरीका इसी मसले के लिए है अब सवाल यह है कि अदरक को कितना भूनना चाहिए अदरक को इतना भूने कि इसकी खुशबू आना शुरू हो जाए लेकिन जलने ना पाए क्योंकि जली हुई अदरक फ़ायदे के बजाय नुकसान भी कर सकती है इसी तरह से अच्छे से भून लें और उसको भूनने के बाद आप इसको एक साइड पे उतार के रख दें जब ठंडी हो जाए अदरक तो इसका छिलका उतार लिया जाता है क्योंकि भुनी हुई अदरक का छिलका आसानी से उतर जाता है और अंदर का हिस्सा ज़्यादा मौसर रहता है क्या आप भी अदरक का छिलका पहले उतारते हैं या बाद में ये छोटा सा फर्क बड़े फ़ायदे देता है अब इस अदरक को बारीक पीस लिया जाओ और इसको एक बर्तन में डाल दें और इसके साथ ही शक्कर डालेंगे शक्कर आपने अदरक की जो पेस्ट किया हुआ है उसकी मकदार से आपने डबल लेना है उसके बाद मलठी पाउडर डालना है जो कि आधी चम्मच जितना आपने डाल देना है शक्कर और मलठी मैदे की तेजाबियत को मतवाजन करती हैं और गले और सीने को सकून देती हैं क्या आपको अक्सर खट्टी डकारें ज सीने में जलन रहती है इसके बाद हम इसमें एक चम्मच अजवाइन डालेंगे अजवाइन आंतों की हरकत को बेहतर बनाती है और पुरानी गैस को तोड़ने में मदद देती है क्या आपको खाने के बाद भारीपन या अफारा महसूस होता है इन सब चीज़ों को अच्छे से हमने पका लेना है इतना पकाना है कि इसमें से जो नमी है वो अच्छे से ख़त्म हो जाए और जो पानी सा है शक्कर की वजह से वो भी ख़त्म हो जाए और ये सब चीज़ें अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है और इसको बाहर निकाल देंगे किसी बर्तन में थोड़े से ठंडे होने देंगे और इसके बाद हम हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे या देसी घी लगा सकते हैं और इसके बाद आपने छोटी छोटी सी गोलियाँ बनानी हैं इससे बहुत ही छोटी गोलियाँ बनाई जा सकती हैं गोलियां बनाने का फ़ायदा ये होता है कि इससे मेदार में कंट्रोल रहती है और रोज़ाना इस्तेमाल करने के लिए बहुत ही हमें आसानी हो जाती है क्या आपने पहले कभी किसी देसी नुस्खे की गोलियां बनाई हुई हैं अब बात करते हैं हम इसके इस्तेमाल की ये गोलियां दिन में कम से कम आपने सिर्फ़ एक बार ही इस्तेमाल करनी है क्योंकि एक ही बार ही ये काफ़ी होती हैं बेहतर है कि खाने के बाद इस्तेमाल करें और नीम गर्म पानी के साथ इसको लिया जाए क्या आप खाली पेट देसी नुस्खे लेते हैं या खाने के बाद लेना ज़्यादा आसान लगता है चंद दिन के बाकायदा इस्तेमाल से मैदे की गैस उपारा बदहज़मी में फ़र्क महसूस होने लगेगा सुस्ती और भारीपन कम महसूस होता है और जिसम हल्का महसूस करता है क्या आपने कभी महसूस किया है कि मैदा ठीक हो तो सारा जिसम कैसे लगता है बेहतरीन ही लगता होगा लेकिन एक ज़रूरी बात यह है कि ये कोई जादू नहीं है बल्कि आहिस्ता आहिस्ता असर दिखाने वाला नुस्खा है ज़्यादा मकदार लेने से फ़ायदा बढ़ता नहीं है बल्कि नुकसान हो सकता है क्या आप भी ये सोचते हैं कि देसी चीज़ें ज़्यादा हों तो ज़्यादा फ़ायदा देंगी अगर आपको शुगर ब्लड प्रेशर और मैदे का पुराना मसला है तो मकदार आदि रखें या किसी माहिर से आप ज़रूर मशवरा कीजिए या आप देसी नुस्खे एहतियात के साथ इस्तेमाल करते हैं या आप सुनकर फौरन शुरू कर देते हैं क्या आप इस नुस्ख़े को आज़माना चाहेंगे और क्या आप चाहेंगे कि मैं इसी तरह से सादा सी तफसीली और बग़ैर मुबालग देसी नुस्खे मज़ीद भी बताऊं कमेंट्स में आप ज़रूर बताइएगा आपकी राय ही अगली वीडियो का मौजू बनेगी इनशल